हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारे वीडियो का टॉपिक है सीलिंग फैन को जब इन्वर्टर से रन किया जाता है तो फैन से हमिंग साउंड क्यों आता है, इस हमिंग साउंड आने के पीछे रीजन क्या होता है। और कई बार आपने देखा होगा जब भी सीलिंग फैन को इन्वर्टर से रन किया जाता है तो कई बार फैन की स्पीड बढ़ जाती है और कई बार फैन की स्पीड कम हो जाती है। तो इन सब के पीछे रीजन क्या होता है आज के वीडियो में हम डिटेल में सीखने वाले हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सीलिंग फैन हो या हमारे घर का कोई भी लोड हो, उसे जो डिजाइन किया जाता है वो 50 हर्ट्ज साइन वेव फ्रीक्वेंसी के ऊपर रन होने के लिए डिजाइन किया जाता है। अब ये 50 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी क्या होती है हम समझ लेते हैं। तो देखिए, हमारे घरों में जो सप्लाई आती है उसमें इस तरह के साइकिल्स होते हैं। क्योंकि एसी सप्लाई होती है तो उसमें इस तरह के साइकिल्स होते हैं और यह एक साइकिल होता है। हमारे घरों में जो सप्लाई आती है उसमें इस तरह के 50 साइकिल एक सेकंड में कंप्लीट होते हैं। तो इसे बेसिकली फ्रीक्वेंसी कहते हैं। और इस तरह के जो साइकिल होते हैं इसे हम साइन वेव फ्रीक्वेंसी कहते हैं। तो इस तरह के साइन वेव फ्रीक्वेंसी होती है जो कि एक सेकंड में इस तरह के 50 साइकिल्स कंप्लीट करती है। और जो कंपोनेंट्स होता है उसकी जो डिजाइन होती है वो इस तरह के फ्रीक्वेंसी पे रन होने के लिए डिजाइन की जाती है। जब हम सीलिंग फैन को या कोई भी लोड को जब हम इन्वर्टर से रन करते हैं तो इन्वर्टर की वर्किंग क्या होती है, चलिए पहले हम समझ लेते हैं। तो देखिए, इन्वर्टर में सबसे पहले हमारे पास एसी सप्लाई आती है। इस एसी सप्लाई को हम इन्वर्टर में देते हैं। इन्वर्टर क्या करता है, इस एसी टू डीसी को कन्वर्ट करता है क्योंकि उसमें रेक्टिफायर सर्किट होता है। अब ये जो डीसी सप्लाई कन्वर्ट हुई है ये जाती है बैटरी में और इसे बैटरी में स्टोर किया जाता है। देखिए, डीसी सप्लाई बैटरी में यहाँ पे स्टोर हो गई है। अब जब हमें क्या होता है, लोड को चलाना होता है वो एसी के ऊपर वर्क करता है। तो हमें यहाँ पे क्या करना होता है, इन्वर्टर में एक इन्वर्टर सर्किट भी होता है जो कि क्या करता है, इस डीसी को एसी में कन्वर्ट करता है और डीसी टू एसी में कन्वर्ट करके हमें यहाँ पे इन्वर्टर में देता है जो कि हमारे लोड में जाती है। तो ये इन्वर्टर का बेसिक वर्किंग होती है। पहले एसी टू डीसी करता है रेक्टिफायर सर्किट से, फिर डीसी टू एसी करता है इन्वर्टर सर्किट से और यहाँ पे एसी सप्लाई हमारे लोड को रन करने के लिए यूज की जाती है। बट जब यहाँ पे डीसी टू एसी किया जाता है इन्वर्टर में, तो जो पहले जो इन्वर्टर्स आते थे उस इन्वर्टर्स में क्या होता था, जो आउटपुट फ्रीक्वेंसी होती थी वह प्योरली साइन वेव फ्रीक्वेंसी नहीं होती थी। वहां पे जो फ्रीक्वेंसी होती थी वह हमें इस तरह के स्क्वायर फॉर्म में मिलती थी। देखिए, स्क्वायर फॉर्म में जो फ्रीक्वेंसी मिलती थी, अब होता क्या था, जब स्क्वायर वेव किसी भी जो कंपोनेंट है जो साइन वेव फ्रीक्वेंसी के ऊपर रन होने के लिए यूज किया जाता है, यदि उस कंपोनेंट को हम स्क्वायर वेव फ्रीक्वेंसी यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं तो फ्रीक्वेंसी मैच नहीं होने के कारण उस कंपोनेंट से हमिंग साउंड हमें मिलता है और कई बार उस कंपोनेंट के खराब होने के चांसेस भी हो जाते हैं। तो पहले आपने देखा होगा जब इन्वर्टर से हम किसी भी लोड को रन करते तो काफी उसके खराब होने के चांसेस ज्यादा होते थे क्योंकि पहले जो फ्रीक्वेंसी होती थी वो स्क्वायर वेव फ्रीक्वेंसी होती थी और कंपोनेंट हमारे साइन वेव में चलते थे। तो फ्रीक्वेंसी मैच नहीं होने के कारण वहां पर हमें हमिंग साउंड सुनाई देता था। अब क्या हुआ, इस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए वहां पे मॉडिफाइड साइन वेव या साइन वेव फ्रीक्वेंसी के इन्वर्टर बनाए गए, जिसमें क्या होता था, जब डीसी टू एसी कन्वर्ट किया जाता था तो वहां पे मॉडिफाइड साइन वेव फ्रीक्वेंसी हमें मिलती थी। यह भी प्योरली साइन वेव फ्रीक्वेंसी नहीं होती थी, यह कुछ इस तरह से होती थी। देखिए, इस तरह की फ्रीक्वेंसी हमें वहां पर मिलती थी जिसके कारण क्या होता था, ये इससे जो हमारे प्योरली यहाँ पे स्क्वायर वेव होते थे उससे तो लॉसेस कम कर देती थी, बट यह भी प्योरली हमारे पास साइन वेव में नहीं होने के कारण इसमें भी कुछ ना कुछ नॉइस आती थी। तो जो बाद में जो इन्वर्टर्स बनाए गए वो मॉडिफाइड साइन वेव के ऊपर बनाए गए, बट उसमें भी कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आती थी और उसमें भी हमिंग साउंड हमें सुनाई देता था। बट आजकल के जो इन्वर्टर्स बनाए जा रहे हैं वह प्योर साइन वेव फ्रीक्वेंसी के ऊपर डिजाइन किए गए। उसकी जो फ्रीक्वेंसी होती है वह हमें इसी तरह से मिलती है जिस तरह हमारे पास सप्लाई आती है। तो आजकल के जो इन्वर्टर्स बनाए जा रहे हैं वो प्योर साइन वेव के ऊपर डिजाइन किए जाते हैं और इस तरह के इन्वर्टर से जब हम फैन को रन करते हैं तो वहां पर हमें हमिंग साउंड नहीं सुनाई देता है। अब यदि आपसे कोई पूछ लेता है तो फैन के साउंड करने के पीछे क्या रीजन होता है, तो आपको उसका जवाब यही देना है कि जो पहले के जो इन्वर्टर्स होते थे वहां पर स्क्वायर वेव फ्रीक्वेंसी हमें मिलती थी और फ्रीक्वेंसी मैच नहीं करने के कारण वहां पे फैन से हमें साउंड सुनाई देता था। बट आजकल के जो लेटेस्ट मॉडल के जो इन्वर्टर्स आ रहे हैं वहां पर हमें प्योर साइन वेव मिलती है और प्योर साइन वेव मिलने के कारण आजकल के जो इन्वर्टर्स होते हैं जब उसे इस फैन को रन किया जाता है तो वहां पर फैन में हमें हमिंग साउंड बहुत कम सुनाई देता है या नहीं सुनाई देता है। तो फैन में हमिंग साउंड का मेन रीजन यही था कि फ्रीक्वेंसी मैच नहीं होती थी, इसीलिए हमें वहां पे हमिंग साउंड सुनाई देता था। आई होप आपको क्लियर हुआ हो फैन हमिंग साउंड क्यों करता है। चलिए अब हम जान लेते हैं जब फैन को इन्वर्टर से रन किया जाता है
तो कई बार फैन की स्पीड बढ़ जाती है और कई बार फैन की स्पीड कम हो जाती है। तो इसके पीछे मेन रीजन क्या होता है? तो देखिए, स्पीड का जो सीधा रिलेशन होता है वो होता है वोल्टेज के साथ। यदि वहां पर वोल्टेज ज्यादा होगे तो स्पीड भी ज्यादा होगी, यदि वोल्टेज कम होगे तो स्पीड कम होगी। अब होता क्या है, हमारे पास जो फैन डिजाइन किया जाता है वो 230 वोल्ट पे या 240 वोल्ट पर डिजाइन किए जाते हैं। जब हमारे पास जो ग्रिड से या मेन सप्लाई आती है वो 230 वोल्ट या 240 वोल्ट के अप्रोक्स ही होती है। अब जब हम सीलिंग फैन को मेन सप्लाई से रन करते हैं तो चूंकि इसके जो रनिंग वोल्टेज होता है वो 230 वोल्ट होता है। यदि उसे इतना ही वोल्ट मिलता है तो वहां पर फैन की स्पीड जो होती है वो नॉर्मल होती है। अब जब क्या होता है, फैन को इन्वर्टर से रन किया जाता है तो कई बार इन्वर्टर्स में क्या होता है, वोल्टेज कम हो जाता है। दैट मींस 230 ना होकर 200 हो जाता है या 180 वोल्ट हो जाता है। तो वोल्टेज कम होने के कारण जब फैन को वोल्टेज कम मिलता है तो वहां पर फैन की स्पीड कम हो जाती है। और कई बार इन्वर्टर्स में क्या होता है, वोल्टेज ज्यादा हो जाता है। तो जब वोल्टेज ज्यादा होगा तो फैन की स्पीड ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो जाती है। यदि इसे 250 वोल्ट के अप्रोक्स मिलता है तो फैन की स्पीड जो होगी वो ज्यादा हो जाएगी। तो ये फैन की स्पीड का मेन रीजन सीधा वोल्टेज के साथ होता है। तो इन्वर्टर से ही नहीं, यदि आपके पास मेन सप्लाई भी यदि कम वोल्ट आ रहा है तो भी आपकी फैन की स्पीड कम हो जाएगी। तो फैन की जो स्पीड होती है सीधा वोल्टेज के ऊपर डिपेंड करती है, चाहे आपके पास मेन सप्लाई आ रही हो या इन्वर्टर से सप्लाई आ रही है। यदि वहां पर वोल्टेज प्रॉपर नहीं मिलेगी तो फैन की स्पीड ऑटोमेटिकली डिक्रीज हो जाती है। अब इन्वर्टर की क्या होती है, इफिशियंसी डे बाय डे कम होती जाती है। तो वोल्टेज वहां पर कम होने के कारण जो यदि इन्वर्टर आपका ओल्ड हो गया है तो आपके फैन की स्पीड भी कम आपको वहां पे मिलती है, क्योंकि वहां पे वोल्टेज कम मिल रहा है। यदि इन्वर्टर से वोल्टेज बढ़ जाता है तो वहां पर आपके फैन की स्पीड नॉर्मल मिलेगी। यदि ज्यादा वोल्ट हो जाता है तो ज्यादा वहां पे आपको स्पीड देखने को मिलेगी। सो आई होप आपको दोनों कॉन्सेप्ट क्लियर हो। फैन से हमिंग साउंड क्यों आता है, क्योंकि वहां पर फ्रीक्वेंसी मैच नहीं होती है, इसलिए आपको फैन से हमिंग साउंड आता है। और स्पीड का सीधा रिलेशन वोल्टेज से होता है। यदि वोल्टेज ज्यादा मिलेगा तो फैन की स्पीड भी ज्यादा होगी, वोल्टेज कम मिलेगा तो फैन की स्पीड भी कम होगी। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में जरूर बताएं। कोई डाउट हो तो कमेंट्स में जरूर पूछे। सो आज के लिए इतना ही। थैंक्स फ्रेंड्स।